शरण हमको दीजिए, शीघ्र सारे दुर्गुणों को दूर हमसे कीजिए। दीनहीन अनाथ हमारे कृपा हम पर कीजिए। दी हमें वरदान गुणों का दोष सब हर लीजिए। ज्ञान के हम हो पुजारी, वीर व्रतधारी बने, सदाचारी धर्म रक्षक हितकारी बने। प्रेम का अमृत पिलाकर वैर का विष हम हरे, दीप विद्या का जलाकर हर हृदय जगमग करे। बल बने हम निर्बलों के, निर्धनों के धन बने, हो सहायक हर दुखी के, सभी के प्रियजन बने। राम अल्लाह और ईश्वर सब तुम्हारे नाम है, हे जग के नाथ तुमको बारंबार प्रणाम। सब्सक्राइब टू माई वीडियो ऑन यूट्यूब। हाय दोस्तों, आपने पोएम सुना। अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।